मुझे यकीन नहीं आ रहा कि मेरे पीछे बैठे हुए ये लोग ये सब कैसे खा लेते हैं। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। और आज मैं आ गया हूँ अकील बोटी पे। और जिन्हें नहीं पता उन्हें मैं बताते चलूं कि अकील बोटी जो है अपनी बोटियों से जाना जाता है। जी नहीं, ये जाना जाता है अपने मसाले की वजह से, और स्पेशली इनकी दिल की बोटी जो कि मसाले के साथ सर्व की जाती है और चपाती के साथ मसाले में लपेट के दी जाती है। टेस्ट की बात करें तो मेरे से तो नहीं खाया गया, लेकिन मेरे समझ से बाहर ये है कि ये लोग कैसे खा लेते हैं ये सब। ये हाल होता है भाई खाने के बाद। ये हम जाते हैं लिमके की तलाश में। ओके, फिर हम चले जाते हैं फिरोज बे पे और यहाँ पे हम पीते हैं अपना गुआवा फ्लेवर में लिमका एक सोडा।